चलिए दोस्तों, देखते हैं रेलवे एनटीपीसी का कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेके आए हैं जो कि नदी झील प्रपात परियोजना से रिलेटेड है। एक और क्वेश्चन हम समझते चलेंगे और लिखते चलेंगे और बारीकी से याद करते भी चलेंगे। हमें याद पहला क्वेश्चन क्या है? भारत सरकार ने भारत में कितने नदियों को प्रमुख नदियों के रूप में वर्गीकृत किया? तो कितना है वो नदी? तो टोटल है 12। तो 12 कौन कौन सी नदी है जो भारत सरकार ने वर्गीकृत किया? पहला जो है वो है गंगा, दूसरा जो नदी है वो है यमुना, और तीसरा जो नदी है वो है ब्रह्मपुत्र। चौथा जो नदी है वो है नर्मदा, और पांचवा जो नदी है वो है चंबल। और छठा जो नदी है वो है कावेरी, और सातवां जो है जो नदी है वो है ब्यास। ठीक है, और थोड़ा सा इधर से साफ कर लेते हैं, आठवां जो है वो है ताप्ती। लिखते चलिएगा, ताप्ती। 9 नंबर जो नदी है गोदावरी, और 10 नंबर जो नदी है चिनाब, और 11 नंबर जो है कृष्णा, और 12 नंबर जो है वो है सरस्वती। ये 12 ऐसा नदी है सरस्वती जो भारत सरकार ने प्रमुख नदियों के रूप में वर्गीकृत किया है, यानी एक जगह इसका नाम लिस्ट तैयार की है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सी नदी कर्नाटक और तमिलनाडु में बहती है? तो कावेरी नदी। ये कावेरी नदी कर्नाटक और तमिलनाडु में बहती है, जो कि तमिलनाडु में एक शहर है तिरुचिरापल्ली, उस शहर से होकर गुजरते हुए वहीं से बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है कावेरी नदी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट में से निकलती है? तो पश्चिमी घाट से कौन सी नदी निकलती है? तो ये कृष्णा नदी जो है जो पश्चिमी घाट से निकलती है। और महाबलेश्वर के पास एक झरना है, वहीं से ये कृष्णा नदी निकलती है। और घग्गर की बात कर लें, घग्गर नदी कहाँ से निकलती है? तो घग्गर नदी हिमालय के पर्वत से निकलती है। ये घग्गर नदी जो है यह हिमालय से निकलती है, ठीक है। और ये दामोदर जो नदी है, ये दामोदर कहाँ से निकलती है? ये छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। ठीक है, और सोन नदी कहाँ से निकलती है? तो सोन नदी अमरकंटक से निकलती है, ठीक लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 4 नंबर। गोदावरी नदी किस राज्य में से होकर नहीं गुजरती है? गोदावरी जो है किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है, ये हमको देखना है। तो गोदावरी नदी सिंपल सी बात है, वो गुजरात से होकर नहीं गुजरती है। ठीक है, गुजरात से होकर नहीं गुजरती है। बात कर ले गोदावरी नदी की टोटल लंबाई कितना है? तो इसकी लंबाई है 1465, ठीक है, किलोमीटर। गोदावरी नदी की टोटल लंबाई 1465 किलोमीटर है। ये नदी ये महाराष्ट्र से होकर गुजरती है। ठीक है, और ये बंगाल की खाड़ी में प्रवाहित हो जाती है, यानी गिर जाती है।
और बात रहा कि आखिर ये गोदावरी नदी किस किस राज्य से बहती है, तो गोदावरी नदी ये महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से होकर गुजरती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। गोदावरी नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी प्राणहिता है, जो पेनगंगा नदी ने और बेनगंगा नदी का संयुक्त पानी ले जाती है। तो इसमें भी लगाना है 5 नंबर में, तो इसमें क्या होगा आंसर, तो वर्धा होगा। ठीक है, अब इसके बारे में कुछ हम समझ लेते हैं। ये पेनगंगा नदी, वर्धा नदी और बेनगंगा नदी की संयुक्त धारा प्रवाहित नदी कहलाती है। ठीक है, ये पेनगंगा नदी और बेनगंगा नदी को संयुक्त पानी ले जाती है, जिसको हम लोग संयुक्त धारा प्रवाहित नदी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक अंतर्देशीय जल निकासी के साथ एक नदी नहीं है। ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा वो पेरियार नदी। ठीक है, पेरियार नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नर्मदा नदी का उद्गम स्थान कौन सा है, तो नर्मदा नदी का उद्गम स्थान कौन सा है, तो अभी बताए हैं नर्मदा नदी अमरकंटक पहाड़ियों से होकर निकलती है, यानी अमरकंटक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। एयरलूंग तंसांगपो प्रचलित नाम क्या है, मैंने एयरलूंग तंसकुपो किस नदी का नाम है, तो देखिए इसको हम चीन में ब्रह्मपुत्र नदी को एयरलूंग बोलते हैं। चीन में क्या बोलते हैं, एयरलूंग, यानी ऑप्शन नंबर बी। और जांगबो भी चीन में ही बोलते हैं। जियांग कहाँ बोलते हैं, ठीक है, जियांग सांगपो तिब्बत में बोलते हैं। ठीक है, तिब्बत में क्या बोलते हैं, तिब्बत के लोग बोलते हैं इसको सांगपो, और चीन के लोग बोलते हैं एयरलूंग, जाम्पो, जियांबो, ये सब बोलते हैं। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस नदी में सिंधु नदी प्रवाहित नहीं होती है, निम्नलिखित में से किस देश में सिंधु नदी प्रवाहित नहीं होती है, तो सिंधु नदी कहाँ प्रवाहित नहीं होती है, तो सिंपल सी बात है, अफगानिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है, में से कौन सी सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है, सिंधु नदी की सहायक नदी कौन सी है, चंबल नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। झेलम, चिनाब और रावी किस नदी की सहायक नदियां हैं, तो सिंधु नदी की। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। धनसिरी नदी किस राज्य से आरंभ होती है, तो नागालैंड से। देखिए सिंधुसिरी नदी जो है वो नागालैंड स्थित लेसांग चोटी से निकलती है। ठीक है, और यह नागालैंड तथा असम में प्रवाहित होती है। ठीक है, और ब्रह्मपुत्र नदी में मिल जाती है। जो ये धनसिरी नदी है वो ब्रह्मपुत्र नदी में मिल जाती है, और इसका जो लंबाई है, धनसिरी नदी का जो लंबाई है वो 352 किलोमीटर है। धनसिरी जो नदी की लंबाई है वो 352 किलोमीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थान तिब्बत में है, तिब्बत में ब्रह्मपुत्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से गंगा नदी की सहायक नदी कौन सी है, गंडकी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सॉरी,
भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है जो समुद्र में प्रवाहित नहीं होती है? भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है जो समुद्र में प्रवाहित नहीं होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आप लोग बताइए कौन सी नदी है जो वो होती है? तो वो है जमुना। ये ये जो जमुना नदी है, यह यमुनोत्री हिमनद के बंदर पूंछ चोटी के पास से निकलती है, ठीक है। और यह प्रयागराज में, प्रयागराज यानी इलाहाबाद में यमुना नदी और सरस्वती दोनों क्या करती है, मिल जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। जायकवाड़ी परियोजना जो की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना है किस नदी पर स्थित है? तो गोदावरी नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। लेकिन ये कथन वाला है कुछ थोड़ा सा। पहला कथन क्या कह रहा है? ए नंबर, अधिकांश प्राचीन सभ्यता नदी के पास विकसित हुई थी। आर क्या कर रहा है? मनुष्य का मुख्य व्यवसाय कृषि था। तो मनुष्य का तो मुख्य व्यवसाय कृषि था, ठीक है, कृषि था। और पहला क्या बोल रहा है? अधिकांश प्राचीन सभ्यता के नदियों के पास विकसित हुई थी। तो दोनों बात सही है, लेकिन आर आर एक उचित व्याख्या नहीं है, ठीक है। चलिए अगर देख लेते हैं। भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील निम्न में से कौन सा है? तब आप लोग जानते हैं कौन सी झील है? बुलर झील 19 के डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुलर झील सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है जो किस राज्य में स्थित है? ये देखना हमको। तो इसका जो आंसर होगा आप लोग जानते हैं, वो है जम्मू कश्मीर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन सी झील एशिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झीलों में से एक है? तो अभी आप बताएं कौन सी है? वो है बुलर झील। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बार बार रिपीट कर रहा है ना। क्या कहते हैं? निम्नलिखित में से कौन सी झील सलाइन सोडा झील है? सलाइन सोडा जो झील है उल्कापात के प्रभाव से बुल्ढाना जिले में स्थित है। तो 22 का जो आंसर होगा वो होगा लोनार झील, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से जो अलग या विषम है उसे चुनिए। तो किस में से अलग और विषम चुनना है? तो कैसे चुनेंगे? देखिए ये डल झील जो है, डल झील, डल झील, बेमनाथ झील, बुलर झील, ये तीनों क्या है? ये तीनों मीठे पानी का है, मीठे पानी का झील है, ठीक है। और ये जो झील है सांभर झील, ये सांभर झील जो है ये खरे पानी का झील है, खरे पानी का, ठीक है, खरे पानी का झील है। और ये डल झील तथा बुलर झील जो है यह जम्मू कश्मीर में है। और बेमनाथ झील जो है ये केरल में है। और सांभर झील कहाँ है? सांभर झील ये राजस्थान में, ये राजस्थान में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये कहाँ है? राजस्थान में। और डल और बुलर झील कहाँ है? डल और बुलर झील जम्मू कश्मीर। और बेमनाथ झील कहाँ है? केरल में, ठीक है, बता देते हैं, ठीक है। चलिए हीराकुंड डैम किस नदी पर स्थापित किया गया है? हीराकुंड है वो किस नदी पर स्थापित किया गया है? तो वो महानदी, आप लोग जानते हैं इसको। हीराकुंड जो न बांध, हीराकुंड जो डैम है, डैम, हीराकुंड बांध या डैम दोनों एक ही है। डैम इंग्लिश है और बांध हिंदी है, ठीक है। हीराकुंड जो डैम है वो उड़ीसा राज्य में है, ठीक है। वो महानदी पर बनाया गया है, तो महानदी आराम से हो गया। जो ये बांध है हीराकुंड का, ये इसका लंबाई कितना है? तो 4801 यानी 4801 मीटर है, ठीक है। और इसकी जो ऊंचाई है, हाइट है ये हीराकुंड बांध का, वो 200 फीट है। कितना है? 200 फीट, ठीक है। यह विश्व की सबसे बड़ा बांध है, यह विश्व का सबसे बड़ा बांध है। जो हीराकुंड बांध है ये विश्व का सबसे, दुनिया का सबसे बड़ा बांध है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हीराकुंड जलाशय किस नदी पर निर्माण किया गया है? तो अभी बताएं। कोयना बांध किस राज्य में स्थित है? देखिए कोयना बांध
ये कोयना आप लोग नाम सुने होंगे। ये कोयना बांध किस राज्य में स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, कोयना बांध के बारे में कुछ जान लेते हैं। कोयना बांध जो है यह महाराष्ट्र राज्य में कोयना नदी पर निर्मित है। ठीक है, अलमाटी बांध नदी पर बनी एक जल विद्युत परियोजना है जो किस नदी पर? अलमाटी बांध जो किस नदी पर बनी एक जल विद्युत परियोजना है? तो कृष्णा नदी पर। ठीक है, परियोजना के साथ जुड़ा हुआ है। तो कौन कौन जुड़ा है? तो एक है दुर्गापुर, एक है चंद्रपुरा, एक है मैथन। तो ऑप्शन देख लेते हैं कौन कौन सा होगा इसमें। तो ऑप्शन सी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा है जो ये लास्ट है क्वेश्चन, इसको देख लेते हैं। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है? शरावती पनबिजली परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो शरावती पनबिजली परियोजना कहाँ है? कर्नाटक में है। ठीक है, और ये जो बिजली ये कर्नाटक में है, ये कितना मेगावाट बिजली स्थापित करती है? तो 1035 मेगावाट। ठीक है, 1035 मेगावाट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए मेरा इतना ही क्वेश्चन है 28। और यदि अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। और ऐसा वीडियो चाहिए दोस्तों तो और वीडियो बनाऊंगा, और थोड़ा सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए ज़रूर। ठीक है, धन्यवाद।